हेलो गाइज, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज एक वॉशिंग मशीन का कुछ पार्ट चेंज करना है, तो चलिए देखेंगे कैसा चेंज होता है गाइज। चलिए, तो गाइज हम लोग निकल गए कॉल के लिए, तो चलिए चलते हैं। उससे पहले एक शायरी अर्ज करता हूँ, सुनिएगा आप लोग। कि तू अगर छोड़ कर जाने पे तुला है तो जा, तू अगर छोड़ कर जाने पे तुला है तो जा, जान भी जिस्म से जाती है तो कब पूछती है। तो गाइज अपन आ गए कस्टमर के घर पे। यही मशीन है जो कि 7 kg का है। इसका बजर और नॉब चेंज करना है गाइज। ये देखिए 5 years मोटर वारंटी है। तो गाइज यही नॉब है, इसको नॉब बोलते हैं। तो अंदर से टूट गया है। तो चलिए गाइज ये बटन को चेंज करते हैं। ये देखिए नया बटन है, तो इसको अपन बैठा देंगे उसमें गाइज। ये नॉब तो बैठ गया। अब चलिए इसका बजर चेंज करते हैं गाइज। ये देखिए गाइज, इसको ही बजर बोलते हैं अपन। तो ये बजर कंटिन्यूसली बज रहा, तो ये सिर्फ एंड में बजना चाहिए, लेकिन ये कंटिन्यू बज रहा, तो इसका प्रॉब्लम है। तो इसको चेंज कर देंगे गाइज। ओके, चलिए इसको खोल के निकाल लेते हैं गाइज। ये देखिए ये नया बजर है, तो इसको अब उसमें लगा देंगे गाइज। सेम बजर है। ओके, चलिए इसको फिट करते हैं उसमें। इसमें 2 स्क्रू लगाना रहता है गाइज, ऊपर नीचे। और दोनों फिट करने के बाद अब ये टाइमर का जिक लगा देंगे गाइज, क्या कि टाइमर पूरा बंद होते ही ये बजर साउंड करने लगता, मतलब कपड़ा पूरा ओके वॉश हो गया। ओके, फिर गाइज ये पूरा पैक करके देख लेंगे कपड़े वॉश हो रहा नहीं हो रहा। तो गाइज अपन टाइमर ऑन करें। ये ऑन करते ही कपड़े सब अच्छा वॉश हो रहा था। अब इसका बजर का साउंड सुनेंगे। बजर का साउंड आ रहा, एंड पे नहीं आ रहा। तो गाइज बजर का पूरा साउंड फुल आ रहा एंड होते ही, तो अपन मशीन ओके हो गया। तो गाइज मशीन पूरा ओके करके कस्टमर सर को बता दिए अपन। अब हम लोग घर को जा रहे हैं गाइज। उससे पहले एक शायरी अर्ज करता हूँ, सुनिएगा आप लोग। कि तुझसे शिकवा नहीं बेवफाई का, कि तुझसे शिकवा नहीं बेवफाई का, पर तुझसे उम्मीद बेतहाशा थी। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें गाइज। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज।